शुरू तो नहीं ठीक गाइस, टाइपिंग टेस्ट की तैयारी हो रही है। ये देखो कैसे कैसे लगे हुए हैं। अभी टेस्ट मैच चल रहा है हमारा, टाइपिंग टेस्ट 1-1 मिनट का। स्टार्ट किया है, अभी स्टार्ट किया है। कर ले भाई रे तो अभी हम सचिन यू विल विन। जीत गया सचिन। ये 1 मिनट की कर लेने दे मना ले आए ना रुक जा रे ले अभी का वीडियो बना इसकी का जीत। सचिन ने स्टार्ट किया है अपना टेस्ट। 1 मिनट का है क्या? हाँ उधर ध्यान रखो आप। मनीषा आपको क्या लगता है कितनी एक्यूरेसी आएगी? इसकी 90 प्लस होगी। इधर देखो, और वो कितना आएगा? स्पीड इसके की बार 23 की आओगे। मुझे लग रहा है कि स्पीड बहुत ज्यादा होने वाली है अब की बार। नहीं इतनी तो होनी जैसे इनकी भाई साहब की फिंगर यूज हो रही है वैसे लग रहा है वैसे बस फिंगर टिप से बन ले ये चक दे सचिन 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 भाई सचिन कॉल मिराज कॉल मिराज कॉल मी राज कैप राज राज रेड ऑन फिल्म लिखो एफ बैक स्पेस करके फिर हां ईएम लिखो वो वेरी गुड। बस 10 टाइम 9 8 7 ये मम्मी देखती हुई यहाँ पे कौन कैसे काम कर रहा है। 3 2 1 टाइम और हो चुका है। 34 वर्ड पर मिनट और के आगे 34 और 92% एक्यूरेसी। अब नेक्स्ट मनीष ट्राई करेगा। मनीष यू हैव टू ट्राई। 1 मिनट की करूंगा अभी। हाँ 1 मिनट की करो। अब मनीष की आएगी 80 प्लस। हाँ ये वर्ड भी सही आ गया तब ना यार क्या कर दिया यार मेरे साथ पहले ही चालू करके छोड़ दिया तूने चालू पहले होगी इसकी पहले होगी। आपको क्या लगता है सचिन कितनी आएगी इनकी स्पीड? इसकी 60 का आसपास जाएगी और एक्यूरेसी वो 90 प्लस। ये कटागट। मनीष क्या लग रहा है आपको? आपको डिस्टर्बेंस तो नहीं हो रही हम बोल रहे बीच में? इसको कुछ भी नहीं लगा। मनीष को तो बेड़ा ही नहीं पाटा क्या हो रहा है ये। टक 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 टक। बहुत मेहनत कर रखी है इसलिए इनकी फिंगर्स ऐसे चल रही है इतनी फास्ट। हाँ मेरी घड़ी फास्ट चल रहा है। इसकी 90 प्लस आ गया तो टाइपिंग की एक्यूरेसी दोनों 95। 3 2 1 स्टॉप। क्या किया ये इसने पहले चालू करके छोड़ दिया। पहले तो कर भाई। हाँ फिर भी बहुत ज्यादा है 45 with 90% एक्यूरेसी। तेरी देखे मैं तो कुछ नहीं आने वाली क्योंकि इन्हें भाभी मेरा क्या करा इन्हें जब ये स्टार्ट यहाँ पे इस तरह स्टार्ट करके और इस पे एक वो बटन दबा गया और वो चाल वो टाइम में बैठा। हाँ मैंने देखा था कि 30 सेकंड आगे जा चुकी थी। हाँ तो उससे में आपके ना कुछ बढ़ जाता। पहले गलती होते हुए भाभी के बारे में साल भागना आगे भाई मुझे भी तो मोटिवेट करो। बस भाभी घनी आ गया तो VIKING 90 प्लस भाभी तेरी थी 1 ऑफ द बेस्ट इसमें दिक्कत हो नहीं होगा तो भाभी थी 10-15 आया होगी इस हिसाब से सारे इसमें। बैक कैमरा से बढ़िया बनती है फिर वो 90 प्लस भाभी एक्यूरेसी भी टाइपिंग भी दोनों। रात में 4 साल पहले चला गया छोड़ दिया मैंने बीच में। हाँ 26 वर्ड पर 98% एक्यूरेसी। ये 98 ये पे भाभी 98%। उल्टा दिखेगा ना भाभी से। हमारी टाइपिंग टेस्ट सबका हो चुका है और सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी मेरी ही आई है। स्पीड चाहे कम हो लेकिन एक्यूरेसी 98% है ना मनीष? क्या कहना चाहोगे? मैं कहना चाहूँगा बस आप मैं इस बारे में कुछ नहीं कहना चाहता क्योंकि नहीं आपने देखा नहीं एक्यूरेसी तो देखी होगी ना। पता है अपने आप को कभी भी कम मत समझो किसी ना किसी चीज में अपने आप को आगे रहो अब समझो चाहे कोई भी चीज हो। मैंने एक्यूरेसी में अपने आप को फर्स्ट समझ लिया है ना। स्पीड तो मेरी सबसे कम ही थी तो
बाय। बहुत अच्छा लगा टाइपिंग टेस्ट करके। नेक्स्ट वीडियो में।